दोस्तों, जब इस इंडियन स्टोरू लड़की को भूख लगती है तो चाहे ट्रक हो या फिर कार, वह सभी चीजें खा लेती है। और ये पाकिस्तानी लड़की तो इतनी भूखड़ है कि भूख लगने पर ये ट्रेन हो या चाहे एयरप्लेन, सब कुछ ऐसे चबा जाती है जैसे चिंगम चबा रही हो। लेकिन एक दिन पाकिस्तानी लड़की इंडियन स्टोरू लड़की को चैलेंज कर देती है कि तू मेरे सामने टिक भी नहीं पाएगी। तो इंडियन स्टोरू लड़की गुस्से में उससे मुकाबला करने के लिए दौड़ती है। अब दोनों में मुकाबला होता है कि कौन ज्यादा गाड़ियां खाएगी। दोनों के लिए ढेर सारी गाड़ियां लाई जाती हैं। दोनों लड़कियां गाड़ियां खाने लगती हैं। पाकिस्तानी लड़की तेजी से कार खा रही होती है तो पाकिस्तानी कहते हैं हमारी लड़की तो सारी कार खा जाएगी। और दूसरी ओर इंडियन स्टोरू लड़की भी एक के बाद एक कार खा रही